जंगल जीवन से भरपूर है क्योंकि धूप चंदवा से होकर गुजरती है। भूख से प्रेरित होकर एक लोमड़ी घने झाड़ी में घूमती है। वह रुकती है। उसकी आंखें तीक्ष्ण तीव्रता से आसपास का निरीक्षण करती है। उसकी खोज से कुछ हासिल नहीं होने पर निराशा बढ़ती है। एक बरगद के विशाल छत्र के नीचे एक लोमड़ी आती है। उसकी इंद्रियां सतर्क हैं। ऊपर एक कौआ एक शाखा पर बैठा है जिसके मुंह में रोटी का एक टुकड़ा है। जंगल के आलिंगन में जमी लोमड़ी तल्लीनता से ऊपर की ओर देखती है। लोमड़ी के भीतर एक जबरदस्त भूख जागती है। उसकी मुंह लुभावने दृश्य को देखकर पानी भर आता है। रोटी, इच्छा की किरण, नाटक के रूप में नाजुक रूप से लटकती है। घने जंगल के आवरण के नीचे एक लोमड़ी रुकती है। उसकी निगाहें ऊपर की ओर शाखाओं की ओर खींची जाती हैं। मधुर शब्दों के साथ लोमड़ी कौवे को लुभाने की कोशिश करती है। उसकी आवाज नम हवा में रेशमी धागा है। ऊपर ऊंचाई पर एक शाखा पर बैठा कौआ चुपचाप सुनता है। उसकी काले रंग की आंखें सावधानी से चमक रही हैं। कौवे के चेहरे पर गर्व की एक सूक्ष्म चमक नाचती है जो लोमड़ी की चापलूसी के प्रभाव को धोखा देती है। चालाक लोमड़ी चुपके से दृश्य में प्रवेश करती है क्योंकि धूप जंगल के फर्श को रंग देती है। लोमड़ी की आंखें चालाकी से चमकती हैं क्योंकि वह ऊपर बैठे कौवे को देखती है। धोखाधड़ी वाले आकर्षण के साथ लोमड़ी कौवे की चापलूसी करती है। मुझे शर्त है कि आपकी आवाज भी बहुत मधुर होगी। आपको मेरे लिए एक गाना गाना चाहिए। चापलूस कौवा लोमड़ी की चालाकी का शिकार हो जाता है और गाने के लिए अपनी चोंच खोलता है। जंगल के हृदय में एक कौवा ऊंचाई पर बैठा है। उसकी चोंच में रोटी का एक टुकड़ा मजबूती से पकड़ा हुआ है। जैसे ही कौवा अपनी चोंच खोलता है, रोटी गिरती है जो जंगल के फर्श को एक मौन पेशकश है। एक लोमड़ी प्रकट होती है। उसकी आंखें चालाकी से चमकती हैं क्योंकि वह गिरते हुए पुरस्कार को झपट लेती है। लोमड़ी बोलती है। उसकी आवाज झूठे एहसान से टपकती है। धन्यवाद कौवे। लोमड़ी दूर चली जाती है। कौवे को शाखा पर अकेला छोड़ देती है। जंगल के हृदय में एक लोमड़ी दावत करती है। उसकी तेज आंखें संतुष्टि से चमक रही हैं। यह रुकता है। इसकी मूंछों पर टुकड़े चिपके हुए हैं जो चालाकी और तृप्ति का चित्र है। फिर जीत के एक फटने के साथ लोमड़ी अपना सिर पीछे की ओर फेंकती है और हंसती है जिसकी आवाज प्राचीन पेड़ों से गूंजती है। हंसी फीकी पड़ जाती है क्योंकि लोमड़ी घने झाड़ झंखाड़ में गायब हो जाती है जो छाया में समा जाती है। ऊपर एक कौआ एक शाखा पर अकेला बैठा है जिसके पंख अस्त व्यस्त हैं। इसकी छोटी आंखें गहरे शर्म और निराशा को दर्शाती हैं जो लोमड़ी की पिछली खुशी के बिल्कुल विपरीत है। रात के हृदय में एक कौवा अपने घोंसले के भीतर खुद को अलग थलग पाता है जो चारों ओर के अंधेरे के बीच एक अकेला व्यक्ति है। मुझे पछतावा होता है क्योंकि अतीत के विकल्पों की यादें फिर से उभर आती हैं। हर पल जो हो चुका है उसकी एक दर्दनाक गूंज। मेरा मन उन घटनाओं के क्रम को दोहराता है जिन्होंने मुझे इस उजाड़ स्थान पर पहुंचाया। हर कदम गलत फैसले की याद दिलाता है। यह भयावह एहसास होता है। मुझे कभी भी लोमड़ी की धोखेबाज फुसफुसाहट पर ध्यान नहीं देना चाहिए था। अब उस भाग्यशाली निर्णय के परिणाम भारी पड़ रहे हैं जो हर विचार और कार्य पर छाया डाल रहे हैं। जंगल के दिल में एक कौआ उड़ता है। उसकी उड़ान लोमड़ी के खिलाफ प्रतिशोध के विचारों से प्रेरित है। कौवा घने छत्र में नेविगेट करता है। पत्तों की हर सरसराहट उसके संकल्प को प्रतिध्वनित करती है। हर छाया चेतावनी फुसफुसाती हुई प्रतीत होती है। कौवे की प्रतिज्ञा को पुष्ट करती है, फिर कभी नहीं। कौवे की आंखें दृढ़ संकल्प से चमकती हैं। प्रतिशोध का एक मौन वादा। कौवा फिर से उड़ान भरता है। इसकी सिलहूट धूप में चमकती पत्तियों के खिलाफ एक काला शगुन है। जंगल के हृदय में एक लोमड़ी नदी के किनारे आराम कर रही है। चुराए हुए रोटी के टुकड़े का आनंद ले रही है। ऊपर ऊंचाई पर एक कौआ देखता है। उसकी आंखें चालाकी से चमक रही हैं क्योंकि वह अपनी अगली चाल की योजना बना रहा है। लोमड़ी अपने भोजन में खोई हुई ऊपर मंडराते खतरे से बेखबर रहती है। अचानक पंखों के फड़फड़ाने के साथ कौवा अपनी साहसिक योजना को अंजाम देने की तैयारी करता है। जंगल अपनी सांस रोक लेता है। शिकारी और शिकार के बीच चल रहे नाटक का अनुमान लगाता है। मंच बुद्धि की लड़ाई के लिए तैयार है जहां केवल सबसे चतुर ही विजयी होंगे। एक अकेला कौवा आकाश से उतरता है। उसकी काली पंखें हवा में फड़फड़ाती हैं क्योंकि वह चमकती नदी के पास आता है। यह अपनी चोंच को ठंडे पानी में डुबोता है और अपनी पकड़ में एक चमकते पत्थर को मजबूती से पकड़े हुए विजयी होकर निकलता है। अपने पुरस्कार को सुरक्षित करने के बाद कौवा एक बार फिर ऊपर चढ़ता है
उसकी उड़ान का मार्ग एक लोमड़ी की ओर निर्देशित होता है जो धूप में आलस्य से स्नान कर रही है। कौआ लोमड़ी की ओर उड़ता है, एक मूक संदेशवाहक जो धूप से सराबोर जंगल से खजाने को ले जा रहा है। सूर्य का प्रकाश घने जंगल के आवरण को भेदता है जो पेड़ों में ऊंचे बैठे एक कौवे को उजागर करता है। नीचे एक लोमड़ी जंगल के फर्श पर दौड़ती है, उसकी पूंछ हर कदम के साथ झूलती है। कौवा चिल्लाता है, उसकी आवाज पेड़ों से गूंजती है, मेरे पास एक बहुत ही सुंदर पत्थर है, क्या तुम इसे देखना चाहोगे? लोमड़ी रुक जाती है, उसकी आंखें जिज्ञासा से चमकती हैं क्योंकि वह जवाब देती है, मैं पत्थर देखने के लिए उत्सुक हूं। जंगल के हृदय में एक कौवा ऊंचा बैठा है, उसकी चोंच में एक पत्थर झूल रहा है। कौवा अपनी चोंच खोलता है और पत्थर गिर जाता है। नीचे एक लोमड़ी देखती है, एक आसान भोजन की उम्मीद कर रही है। लोमड़ी झुकती है, गिरने वाले पत्थर पर दावा करने का इरादा रखती है। चालाकी से कौवा झपटा, लोमड़ी की पहुंच से रोटी छीन ली। कौवा उड़ जाता है, लोमड़ी को खाली हाथ और मात देकर। जंगल में गहराई में एक लोमड़ी ऊपर की ओर एक उग्र चमक डालती है, उसकी भूख एक स्पष्ट शक्ति है। ऊपर ऊंचाई पर कौवा विजयी होकर उड़ता है, उसकी चोंच में एक पुरस्कार मजबूती से पकड़ा हुआ है। कौवा धीरे से अपने घोंसले में बैठ जाता है, रोटी उसकी पकड़ में एक खजाना है। कौवा रोटी लेकर अपने घोंसले में वापस उड़ जाता है। कौवे के घोंसले में एक अकेला कौवा अपनी जीत का जश्न मनाता है। हर विजयी कौर के साथ कौवा लोमड़ी के खिलाफ प्रतिशोध का मीठा स्वाद लेता है। कौवा रोटी खाना खत्म करता है। कौवा रात में काम काम करता है, अंधेरे में गूंजती हुई जीत की चीख। जंगल के हृदय में एक लोमड़ी और एक कौवा अलग खड़े हैं जो अतीत के धोखे पर विचार कर रहे हैं। एक मौन समझदारी आती है क्योंकि वे अपनी गलतियों को स्वीकार करते हैं। कौवा एक ऊंची शाखा पर बैठता है, विश्वास का इशारा करते हुए। लोमड़ी नीचे बैठती है, नए सम्मान के साथ ऊपर देखती है। लोमड़ी और कौवे की नई दोस्ती शुरू होने पर जंगल में शांति छा जाती है। जंगल जीवन से भरपूर है, जीवों का एक जीवंत टेपेस्ट्री जो शांति से सह अस्तित्व में है। पेड़ों से सामंजस्य गूंजता है जो एक दूसरे के प्रति उनके अटूट सम्मान का प्रमाण है। इस हरे भरे अभयारण्य में विश्वासघात एक भूला हुआ शब्द है जिसे विश्वास और एकजुटता ने बदल दिया है। धूप पत्तियों से छनकर आती है, एक ऐसी दुनिया को रोशन करती है जहां हर प्राणी एक दोस्त है। जंगल एकता का प्रतीक है जहां मतभेदों का जश्न मनाया जाता है और बंधन अटूट होते हैं।